हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। यूर वाचिंग टेक्निक इंडिया। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो पहले सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये वीडियो होने वाली है जिसके अंदर मैं आईफोन की प्राइसिंग बताने वाला हूँ विदाउट कार्ड डिस्काउंट, जो कि बहुत ज़्यादा डिमांड में है। मेरे को हर वीडियो पे यही कमेंट आता है, यार विदाउट कार्ड डिस्काउंट कितना हो सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली यार सबके पास कार्ड अवेलेबिलिटी नहीं हो सकती है। देखो करंट सिनेरियो ऐसा है, ये अगस्त चल रहा है, आप कार्ड का अरेंजमेंट करके रखोगे तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। बट ये वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आईफोन्स की प्राइसिंग विदाउट कार्ड डिस्काउंट क्या होती है। तो चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब करना, इंस्टाग्राम टेलीग्राम फॉलो करना फॉर लूट डील्स। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले, करेंगे सीधी बात, नो बकवास। तो आईफोन 11 से स्टार्ट करेंगे। आईफोन 11 अगर सेल में आता है, देखो पास्ट ट्रेंड एनालिसिस ये कहता है कि आईफोन 11 शायद सेल से हट जाए, क्योंकि XR पिछली बार हट गया था। बट मेरे को करंटली अभी भी ऐसा लगता है कि 11 शायद सेल में इस साल आ सकता है, जो कि लास्ट टाइम होगा अगर वो आता है सेल में। तो आईफोन 11 का प्राइसिंग जो हो सकता है वो रफली विदाउट कार्ड डिस्काउंट वो रह सकता है 29,000 रुपीज़ का। तो ये मेरी एक्सपेक्टेशन है। SC की बात करें तो SC अगर 2 आ जाता है सेल के अंदर तो वो इससे नीचे लगभग 25,000 के आसपास विदाउट कार्ड डिस्काउंट रहने वाला है। और अब हम मूव करते हैं अप द लैडर, क्योंकि मैं SC पहले भूल गया था। 12 मिनी की बात करें तो 12 मिनी यहाँ पे प्राइसिंग आ सकती है 34,999 बिफोर कार्ड डिस्काउंट। कार्ड डिस्काउंट के बाद आपको 2-2,500 रुपये का डिस्काउंट देखने को मिल सकता है। 13 मिनी जो कि बहुत लोग चाह रहे हैं, जो कि मैं भी यूज़ करता हूँ एज माई सेकेंडरी डिवाइस विच आई रियली लव, बट वो मुझे डाउटफुल है कि डिस्काउंट में आएगा, क्योंकि 128 GB तो आउट ऑफ स्टॉक दिख रहा है लिटरली हर जगह से। 256 में भी डिस्काउंट पिछले साल नहीं मिला था, अभी भी काफ़ी सेल्स आई गई और 13 मिनी पे मुझे डिस्काउंट नहीं मिला है। तो मैं आपको किसी भी फॉल्स होप्स में नहीं रखूँगा। 13 का प्राइस एक्सपेक्टेड है वो आ सकता है 45 के, वो मिलेगा अमेजोन पे। तो अमेजोन पे क्यों आता है यार? लास्ट हमेशा मैंने देखा गया है कि एक डील से पहले वाली डील जो आती है ना, वो हमेशा अमेजोन पे आती है। तो उम्मीद है आईफोन 13 अमेजोन पे आएगा 45,000 के आसपास। आईफोन 12 आ सकता है रफली 38-39,000 का, जो कि मिल सकता है आपको फ्लिपकार्ट पे इस साल विदाउट कार्ड डिस्काउंट। ये सब विदाउट कार्ड डिस्काउंट के ही प्राइसिंग मैं आपको यहाँ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर हम आईफोन 14 ले, आईफोन 14 जो कि ब्लॉकबस्टर फ़ोन होने वाला है इस सीज़न का, वो हो सकता है वो है 50K का विदाउट कार्ड डिस्काउंट्स में। 50K आपने सही सुना, लास्ट ईयर भी आईफोन 13 50K का आया था। और एक बड़ी न्यूज़ और है कि अभी वॉलमार्ट ने रिसेंटली फ्लिपकार्ट का कुछ पार्ट को बाय कर लिया है दोबारा। तो हो सकता है वॉलमार्ट इस बार और अग्रेसिवली सेल को देखे, क्योंकि वॉलमार्ट एंड अमेजोन आर द बिगेस्ट कॉम्पिटिटर इन द वर्ल्ड। तो उसको देखते हुए क्या पता, देखते हैं। मतलब ये तो ऑलरेडी घातक प्राइस है, बट इससे ज़्यादा क्या ही आ जाएगा। 14 प्लस का प्राइस 60K हो सकता है विदाउट कार्ड डिस्काउंट, जितनी मेरी एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि 14 प्लस नया है एंट्री में। बट कंपैरेटिवली पिछले हर साल का जो हम ट्रैक रिकॉर्ड देख रहे हैं और जो प्रिडिक्शन और एनालाइज करने के बाद जो प्राइसिंग मैं बता रहा हूँ वो 60K हो सकती है विदाउट कार्ड डिस्काउंट। वेरी एग्रेसिव प्राइसिंग डेफिनेटली आ सकता है। 14 प्रो आपको मिल सकता है एज लो एज 92-93,000 रुपीज़ का विदाउट कार्ड डिस्काउंट, जो कि अगेन इट्स अ वेरी गुड प्राइस इन इंडिया, क्योंकि ये बाहर का प्राइस आ जाता है एकदम बिग बिलियन डेज के अंदर। 15 प्रो एकदम कॉर्नर पे होगा लॉन्च के, क्योंकि 15 प्रो थोड़ा सा लेट हो रहा है लॉन्च इस साल। उम्मीद है, लग रहा है, क्योंकि दिक्कत आ रही है पार्ट्स को लेने के लिए एप्पल को, स्पेशली स्क्रीन LG से आ रही है इस बार। 14 प्रो मैक्स का 99,000 से 1,02,000 के आसपास प्राइसिंग देखने को मिल सकती है, विच विल बी अगेन गुड प्राइसिंग कंसिडर 14 प्रो मैक्स। मतलब मैक्स सीरीज़ का फ़ोन है और प्रो मैक्स इज़ लाइक 1,02,000, तो इट विल बी नॉट बी अ बैड डील टू बी वेरी ऑनेस्ट। और अगर अभी तक आप स्टिक कर गए हैं ना वीडियो में, तो सब्सक्राइब करे बिना तो प्लीज़ मत जाना, क्योंकि ये सब चीज़ें मैं ढूंढने में, समझने में और करने में टाइम लगता है। और थोड़ी सी मेरी मेहनत को अगर आप अच्छे से करेंगे तो मेरे को बहुत अच्छा लगेगा। और आगे भी ऐसी वीडियोस मिलती रहेंगी जिसमें आपको पता चलेगा कि कैसे कार्ड डिस्काउंट ले सकते हैं जल्दी से जल्दी, कितनी जल्दी आपको अप्लाई बैठना पड़ेगा, और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे लास्ट ईयर मैंने कुछ अपने और बहुत सारे लोगों का आईफोन लिया था। तो काफ़ी सारे लास्ट ईयर ही मेरा चैनल ने एक जंप लिया है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मेरा इससे पहले चैनल 2 साल में 5-6 हज़ार सब्सक्राइबर पर था, जिसमें मैं एक नीश कैटेगरी एप्पल पेंसिल ऑल्टरनेटिव्स और आईपैड्स के ऊपर वीडियोज़ ज़्यादा बनाया करता था। लास्ट ईयर मैंने बिग बिलियन को फर्स्टली टारगेट किया, क्योंकि 2-3 साल से मैं देख रहा था। उसके बाद मैंने देखा है काफ़ी सारे वीडियोस आई हैं उससे रिलेटेड। बट देखो, मैं आपको सीधी बात बोलूँगा, पिछले साल बहुत लोगों का फ़ायदा हुआ था और लिटरली काफ़ी लोगों ने खरीदा था आईफोन। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप सब्सक्राइब करें, बने रहें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।